नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अनमोल जायसवाल। आज हमारे साथ एक ऐसे पेशेंट हैं जो पिछले काफ़ी समय से बीमार चल रहे थे। वो अपने अनुभव को हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। बताइए डॉक्टर साहब, आप अपना अनुभव बताएं, क्या समस्या थी आपको? मेरे और को क्या है, खांसी में ब्लेड आता था अच्छा, और शुगर की समस्या थी। अच्छा, वो यहाँ पे आकर मैं एकदम ठीक हो गया। कितने दिन दवाई आपने हमारे पास कितने दिन आप भर्ती रहे? करीब 7 दिन ली थी लगातार, 7 दिन तक हम्म। बोतल चढ़वाई, दवाई ली थी। इन्फेक्शन कितना था आपका? इन्फेक्शन काफ़ी था, ज़्यादा ही था। और दिन में कितनी बार आपको उल्टियाँ आती थी खून की? खून की वो सारा दिन ही थोड़ा थोड़ा आता ही रहता था। और अभी अब बिल्कुल ही बंद हो गया जाम। खांसी में, खांसी बिल्कुल ही बंद। सांस लेने में कुछ सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं है। चक्कर आते थे, पूरा बदन टूटता था? हाँ, ये पूरा बदन इधर से सब टूटता था और चक्कर से आते थे। अब बिल्कुल एकदम नॉर्मली है। नॉर्मल है, हाँ। ठीक है। कुछ अपना अनुभव कहना चाहेंगे? नहीं, एकदम बढ़िया है डॉक्टर। ठीक है।